हेलो भाई लोग, आप लोग देख सकते हैं मैं ड्राइवर लोग के लिए, कस्टमर लोग के लिए कितना सुविधा कर दिया हूँ। 500 मीटर पाइप है हम लोग का, जहाँ तहाँ सब जगह चल जाता है, पूरा गैरेज घूमता है ये पाइप। आप देख सकते हैं ये पूरा Subscribe गैरेज to में my channel जाएंगे, and किसी को also परेशानी press नहीं this करना bell पड़ेगा। icon. आप अपने घर में लगा के सोए रहिए, हम लोग खुद जाके आपका खोल के हर काम करके देंगे आपको। देख सकते हैं पाइप जा रहा है, आस्ते आस्ते जा रहा है। इस पाइप को हम लोग लेके जाएंगे अभी। अब देखते रहिए, वीडियो में बने रहिए। ड्राइवर लोग को बहुत सुविधा मिलता है इधर में, हम लोग दुकान में। कोई भी भाई लोग आ जाते हैं, बोलते हैं भाई लोग जाओ, कहीं आपको दुकान पर आना नहीं पड़ेगा, आप जहाँ पर रुके हुए वहीं पर रुक जाइए, हम लोग आपको वहाँ से रिपेयरिंग करने का सुविधा हम लोग करेंगे। आप वीडियो में बने रहिए, आप देखते रहिए कहाँ तक ये पाइप गया है। ये पूरा गैरेज घूमता है, ये हम लोग इस पाइप को पूरा गैरेज में घुमाते हैं, किसी ड्राइवर को परेशानी नहीं होता है। Hey आप there, लोग देख सकते हैं हम subscribe to गैरेज my है, channel गैरेज में हम लोग आए and also press हैं, this जग bell आगे से icon. लगा दिए थे हम लोग। और टायर को खोलेंगे, हम लोग देख सकते हैं कितना दूर आ चुका है ये पाइप। आ चुका है। अब देख सकते हैं हम लोग पीछे वाला चक्का को क्या करते हैं, बीच में जग लगा दिए, दोनों टायर खुल जाएगा, उड़ जाएगा आराम से। पूरा पीछे आ गया है, पीछे आ गया है। अब ये आप लोग सोचते होंगे ये भाई लोग क्या कर रहे हो। भाई जो वो पाइप गैरेज में पूरा घूर रहा है उसका कनेक्टर है, इतना दूर कनेक्टर Hey किए there, हुए है, देख सकते हो आप लोग। subscribe to यहाँ my पे हम लोग channel लेके गए हुए हैं and also पाइप। press हम this लोग एक bell पाइप icon. से सब जगह काम कर सकते हैं हम। अब देख सकते हैं ये जो पाइप है इधर में जो टांगा हुआ है उधर से काम किया। अब देख सकते हैं पाइप सेट हो चुका है। अब मशीन चलाएंगे आराम से। हम लोग का ये 25 किलो का मशीन है, एक 15 साल का लड़का चला के आप लोगों को दिखाएगा। देखते रहिए वीडियो में, देख लीजिए। अब टायर खोल देगा पूरा 1 मिनट में आराम से। सबसे हेवी मशीन है, 200 आवर रहना चाहिए इस मशीन को चलाने के लिए। ये टायर खुल चुका है, अब ये वाला टायर भी हम लोग खोल के आपको दिखाएंगे, और न्यू Hey टायर इसमें there, फिट होगा वो भी फिट करने subscribe का to भी my दिखाएंगे, channel और चेक करके and चलाना also भी press this दिखाएंगे। bell वीडियो icon. बने रहिए, किसी को कोई ड्राइवर को टेंशन नहीं करना होगा। आप सिर्फ आराम से आइए, गाड़ी और फेंक दीजिए, हम लोग उसको सही से लगा के पूरा टायर का रिपेयरिंग करेंगे। आप लोग सिर्फ वीडियो में आइए और देखिए। भाई लोग को प्लीज़ सपोर्ट करें, आप लोग के लिए इतना कुछ करते हैं तब भी आप लोग कुछ रिस्पॉन्स नहीं करते हैं। देख सकते हैं हम लोग इस टायर को भी 3 टायर में न्यू टायर फिट होगा। आप वीडियो में बने रहिए और देख लीजिए। ये टायर भी हम लोग खोल दिए, कितना हेवी हम लोग का मशीन, बहुत हेवी मशीन है। एक 25 किलो का वजन है, एक 15 साल का लड़का उठा के आपको चला के दिखा देगा। और देख सकते हैं मशीन हम लोग टायर ये भी खोल चुके हुए हैं। टायर पूरा खुल गया है आराम से, और कोई नहीं। टायर को हम लोग लेके जाएंगे अपने टायर का दुकान में, उसमें हम लोग इसको खोलेंगे। ये वाला वीडियो आपको टायर कैसे फिट हुआ डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया हूँ, आप लिंक या वीडियो देख सकते हैं ये टायर कैसे फिट हुआ। Hey there, subscribe to my channel टायर अब खुल and चुका हुआ also है, press this bell टायर icon. चला गया है टायर का दुकान में, और फिट भी हो गया है। टायर फिट करके ला दिए, अब टायर फिट करेंगे। अब देख सकते हैं हम लोग टायर फिट करेंगे, अब टायर भी करके दिखाएंगे। ये सब दोनों टायर पंचर बना है, ये सब टायर पंचर रिपेयरिंग हो चुका है। और इसको देख सकते हैं टायर भी हम लोग फिट कर देंगे इधर। ये टायर पूरा फिट कर देंगे इधर। आप देखते रहिए, वीडियो में बने रहिए, और नट को टाइट कर देंगे। कभी भी टाइट करिए, 2 नंबर में करिए, और कभी भी रास्ते में आप खोल सकते हैं। 3 नंबर में कर देने से कोई भी, हम लोग का जो हेवी मशीन है उससे 3 नंबर कर देंगे ना, कोई मशीन जल्दी खोल नहीं पाएगा। इसलिए हम लोग 2 नंबर में कर देते हैं कि वो ड्राइवर भी रास्ता में इमरजेंसी में खोल देगा। और नहीं तो ड्राइवर से पूछ के आप कर सकते हो अच्छे से, कोई दिक्कत नहीं है। कभी भी Hey 3 there, नंबर भाई मत करना subscribe to my टाइट, channel and also press this इसीलिए bell बोल icon. रहा हूँ भाई, कभी 3 नंबर मत करना। देख सकते हैं हम लोग कितना हेवी से स्मूथली टाइट हो रहा है। नट नट टाइट टाइट नट पूरा टाइट हो चुका है, नट टाइट हो गया है।
फिर उसके बाद दूसरा भी नट टाइट करेंगे। अब वीडियो में बन रही है, देख सकते हैं दोनों टायर नया लग चुका है। अब इसको भी हम लोग फिट करने जा रहे हैं। देखते रहिए। और क्या, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दिया जाएगा, आप जरूर वीडियो में देखते रहिए। Hey there. Subscribe to my channel भी फिट हो चुका and है। also press टायर this फिट bell करेंगे, दो icon. टायर का जोड़ा होता है, दो टायर जोड़ा फिट करके कभी भी टायर फिट करिए। ड्राइवर आपको पूरा रिस्पॉन्स में दे दिया तो उसका कभी भी डबल टायर फिट करिए, जोड़ा टायर तो उसको व्हील मिला के फिट करिए। बाई चांस कभी भी हवा देने में परेशानी ना आए किसी को, इसलिए रिस्पॉन्स को अच्छे से आप निभाना। तब ड्राइवर जाने, आप इधर आने से कोई कुछ करना नहीं पड़ेगा। भाई लोग अच्छे हैं, वो लोग कर देता है। समझ लीजिए आप ही कोई आँच निकलते समय हवा चेक कराएगा, आप हवा नहीं चेक कर पाएंगे तो क्या होगा, डबल कटनी होगा। फिर जग लगाओ, फिर खोलो। इसीलिए पूरा डबल व्हील मिला के फिट किया जाता है। व्हील मिलाने के बाद आपको क्या होगा, परेशानी भी आराम से टायर फिट करके हवा भी चेक करवा सकते हैं। ये भी टायर फिट हो चुका है। आप देख सकते हैं दूसरा जगह हम लोग लेके जा रहे हैं और उसको भी टायर को पूरा फिट करेंगे। आप वीडियो बना रहिए और देखते रहिए। ये टायर को हम लोग फिट कर दिए सब टायर। अब जग निकालने का प्रोसेसिंग देख लीजिए। हम लोग इधर Hey प्रेशर जग there. रहता है, इसलिए हम लोग Subscribe to my प्रेशर से channel उठाते हैं, खोलते हैं। and also press एक this गैरेज bell वाला का icon. प्रेशर जग है और ड्राइवर का भी प्रेशर जग है। एक ड्राइवर का एक गैरेज वाला का है, उससे हम लोग लिए, भैया दीजिए, उसका जग लग दिया। और देख सकते हैं सामने का भी जग निकालने वाले हैं। देख सकते हैं प्रेशर जग से हम लोग जग निकालेंगे। हैंड अब सब टायर का जगह भी निकल चुका है। अब हम लोग लेके जाएंगे मशीन सब लेके जाएंगे। हम लोग देख सकते हैं मशीन को खोल रहे हैं। हम लोग का 24 नंबर 12 इंच लगता है, 24 नंबर से हम लोग खोल लेंगे। 24 Hey नंबर से there. खुल चुका है। हम Subscribe to my channel रखने and का also press this bell icon. जुगाड़ आ चुका है। एक साइकिल से हम लोग लेके जाते हैं, इधर से लेके जा रहा है। और पाइप एक भाई लेके जा रहे हैं, पाइप लेके जा रहे हैं हम लोग जहाँ था वहाँ पर। अब देख सकते हैं पूरा एक गैरेज मिलता है, अभी थे आधा ही हम लोग का और भी ज़्यादा पाइप है। इधर से हम लोग कर सकते हैं। देखिए बाइक, अब पाइप को हम लोग अच्छे से मोड़ के रख देंगे। दूसरा भी भाई लोग आएगा तो कर सकते हैं हम। अब इसको हम लोग पाइप को अच्छे से रख देंगे। देख लीजिए हम लोग पाइप रखने का जगह यही है, पाइप रखने की जगह यही है और नहीं हम लोग यहीं पर सब पाइप रखते हैं। और भाई वीडियो में लाइक करिए, कमेंट करिए। भाई लोग वीडियो डाउन जा रहा है, भाई का वीडियो डाउन जा रहा है भाई का। Hey there. Subscribe to my channel और लास्ट तक and also देखिए, हम press लोग के this पास bell क्या icon. क्या सुविधा है, बेनिफिट है, आप वीडियो में जान पाइएगा। आप देखते रहिए, लास्ट वीडियो देखिए तब जान पाइएगा, नहीं तो बीच में आप देख के चले जाइए तो कभी नहीं जान पाइएगा हम लोग क्या क्या सुविधा इस भाई लोग के लिए रखे हुए हैं। कोई कहीं जल्दी आपको मिलेगा, लोकेशन भी आपको पता चल जाएगा। देख सकते हैं हमारा सब टायर मुड़ चुका हुआ है और हो चुका है, भाई भी जा रहा है।